हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी इंडिया। और ये यूके पीएससी ने 14 जून 2022 को विज्ञप्ति जारी करी थी और इसमें पढ़ लेते हैं किससे रिलेटेड है। तो एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तराखंड सचिवालय ऑब्लिक उत्तराखंड लोक सेवा आयोग समीक्षा अधिकारी लेखा सहायक समीक्षा अधिकारी लेखा परीक्षा 2021, ठीक है। यानी आरओ और एआरओ का ये जो एग्ज़ाम 2021 विज्ञापन जारी हुआ था 5 मार्च 2021 के सापेक्ष दिनांक 7 और 8 अप्रैल 2022 को संपन्न मेन एग्ज़ाम। तो इसका जो मेंस हुआ था वो 7 और 8 अप्रैल 2022 को हुआ था, ठीक है। परीक्षा परिणाम भी इसका घोषित हुआ था 30 मई 2022 को। तो उसमें जितने भी सफल अभ्यर्थी है अब उनका कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान यानी बेसिक नॉलेज कंप्यूटर की, और इसमें हिंदी टाइपिंग, ठीक है, जो अनिवार्य है, और अंग्रेजी जो टाइपिंग है वो ऑप्शनल है, ठीक है, का आयोजन आयोग द्वारा 30 जून 2022 यानी बृहस्पतिवार को निर्धारित किया गया है, ठीक है। तो देख लेते हैं इसका सेंटर कहाँ रखा गया है। 30 जून 2022 को बृहस्पतिवार को इसकी टाइपिंग टेस्ट होना है और कंप्यूटर जो आधारित बेसिक ज्ञान है उसका टेस्ट होना है। परीक्षा केंद्र है ज्ञानोदय कंप्यूटर लैब, परीक्षा भवन, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग, हरिद्वार, ठीक है। तो ये परीक्षा केंद्र है यूकेपीएससी का ही। परीक्षा का नाम ये है उत्तराखंड सचिवालय ऑब्लिक यूकेपीएससी आरओ अकाउंटेंट और एआरओ अकाउंटेंट, ठीक है। प्रश्न पत्र देखिए आप, कंप्यूटर ऑपरेशन प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए हिंदी टाइपिंग जो अनिवार्य है और इंग्लिश टाइपिंग जो है वैकल्पिक है। तो इसमें 30 जून जो है 10 से 11 तक क्या होगा, कंप्यूटर का टेस्ट होगा और 2 से हिंदी टाइपिंग हो जाएगी और अपराह्न 3:30 बजे जो है इंग्लिश टाइपिंग शुरू होगी, ठीक है। विषय कोड देखिए आप 51 और हिंदी टंकड़ का 52 है और 53 जो है इंग्लिश टाइपिंग का है। देखिए उक्त परीक्षा हेतु अभ्यर्थी अपने ऑनलाइन प्रवेश पत्र, ठीक है, यानी कि एडमिट कार्ड जो है 15 जून से आयोग की वेबसाइट में आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसका मैं लिंक दे दूंगा आपको, आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी देखिए इसके जितने भी इंस्ट्रक्शन हैं, ठीक है, हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग की और कंप्यूटर का जो बेसिक नॉलेज है उसका वेबसाइट में उपलब्ध है, इसके दिशा निर्देश। अभी उसकी भी हम बात करेंगे। तो दिशा निर्देश आप बिल्कुल ढंग से पढ़ के जाइए, ठीक है, ताकि वहाँ एग्ज़ाम में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और चौथा पॉइंट देखिए आप, 30 जून 2022 को परीक्षा समाप्ति के उपरांत कंप्यूटर के आधारभूत ज्ञान एवं हिंदी टंकण अनिवार्य और अंग्रेजी टंकण वैकल्पिक परीक्षा में सम्मिलित अभ्यर्थियों के समस्त शैक्षणिक और आरक्षण संबंधी अभिलेखों का मूल अभिलेखों से मिलान कब होना है, 1 जुलाई 2022 को, यानी फ्राइडे को होना है, अगले दिन। तो यूकेपीएससी के कार्यालय में होना है। तो देखिए 1 जुलाई को अभिलेख सत्यापन होना है, ठीक है। जो भी फाइनली जो सफल होंगे अभ्यर्थी उनका, और अगर 1 जुलाई को किसी कारणवश अभी कोई अभ्यर्थी नहीं करा पाते हैं तो उनके लिए 4 जुलाई 2022 को निर्धारित किया है कि 4 जुलाई 2022 तक अभिलेखों का मिलान सत्यापन कराना आवश्यक होगा, ठीक है। बाकी देख लीजिए उक्त हेतु अभ्यर्थी पूर्व में प्रकाशित विज्ञप्ति संख्या, जो विज्ञप्ति थी इसकी, उसमें 30 सितंबर 2021 के क्रम में आयोग कार्यालय को उपलब्ध कराया गया अभिलेखों की मूल प्रति और 1 सेट छाया प्रति, ठीक है, फोटो स्टेट, और 2 पासपोर्ट साइज की फ़ोटोग्राफ अभिलेख मिलान के समय प्रस्तुत करेंगे। उक्त के अतिरिक्त अभ्यर्थी प्रपत्र संख्या 234 भी आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड करने के पश्चात उन्हें पूर्ण रूप से भरते हुए अभिलेख मिलान के समय आयोग कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे, ठीक है। तो आयोग कार्यालय में उपस्थित होकर दिनांक 1 जुलाई 2022 को, और जो अपरिहार्य परिस्थितियों में दिनांक 4 जुलाई 2022 को अभिलेखों के सत्यापन ऑब्लिक परीक्षण कराने में विफल होने की दशा में अभ्यर्थी का वेतन निरस्त किया जाएगा। तो या तो 1 जुलाई या 4 जुलाई आपके पास 2 डेट रहेगी।
अगर इसके पश्चात भी आप नहीं कराया तो अभ्यर्थन आपका निरस्त हो जाएगा, ठीक है, और फिर कोई प्रत्यावेदन पर आयोग विचार नहीं किया जाएगा। बाकी आखिरी पॉइंट है, देखिए, अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर नियत तिथि को प्रथम सत्र में परीक्षा प्रारंभ होने की 30 मिनट पूर्व अर्थात सुबह 9:30 बजे और द्वितीय सत्र जो 3:30 बजे जो है उपस्थित होना सुनिश्चित करें। परीक्षा प्रारंभ होने के पश्चात किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। तो एडमिट कार्ड जो आप डाउनलोड मारेंगे उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसके अलावा जो अभिलेख मिलान हेतु अनुक्रमांकवार कार्यक्रम जो रखा है, ठीक है, यानी कि जो RO और ARO का मेंस एग्ज़ाम के बाद अभी जो आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी और कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा, ठीक है, उसमें जो अभ्यर्थी सम्मिलित हो रहे हैं उनका 1 जुलाई 2022 को निम्नलिखित कार्यक्रमानुसार अभिलेख मिलान हेतु UKPSC कार्यालय हरिद्वार में उपस्थित होना आवश्यक है। तो देखिए, कार्यक्रम में जो भी रोल नंबर है वो इस तरीके से दिए गए हैं। देखिए, 1 जुलाई को सत्र प्रथम में जो है 10 बजे से शुरू होगा और ये सारे रोल नंबर इसमें हैं। टोटल अभ्यर्थी 25 हैं। उसके बाद 2 बजे से होगा, इसमें 25 अभ्यर्थी इसमें भी हैं, ठीक है, ये रोल नंबर्स हैं उनके, ठीक है। देखिए, बाकी नोट क्या है इसमें, देखिए 1 जुलाई 2022 को अभिलेख मिलान होना है, ठीक है। इसमें विफल होने वाले अभ्यर्थियों का 4 जुलाई 2022 को 10 बजे से UKPSC में ही अभिलेख मिलान होगा, ठीक है, वो आवश्यक है, ठीक है। उसके बाद जो है मौका नहीं मिलेगा। और दूसरा इसमें पॉइंट है, देखिए, अभिलेख मिलान हेतु अभ्यर्थियों को प्रथम सत्र हेतु 9:30 बजे उपस्थित होना है, ठीक है, और जो द्वितीय सत्र वाले हैं उनको 1:30 बजे उपस्थित होना ज़रूरी है, ठीक है। और इसमें लिखा है मूल डॉक्यूमेंट तो लाएंगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट उसकी फ़ोटोकॉपी का एक सेट लाएंगे और 2 पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो ज़रूर आपको लानी है। बाकी ये जो फॉर्म है 2, 3, 4, ठीक है, प्रपत्र संख्या 2 और 3 और 4 ये आयोग की वेबसाइट में है, मैं आपको दिखा दूंगा अभी, और उसको आपको ढंग से फिल करना है और उसे आपके जब DV होगा उस 1 जुलाई को उसके साथ आपको आना है, ठीक है। बाकी अगर 1 जुलाई को अगर नहीं करा पाते किसी कारण तो उसके लिए 4 जुलाई रखा गया है, तो ज़रूरी आपको कराना पड़ेगा, ठीक है, 4 जुलाई को। उसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा, ऐसा आयोग ने क्लियर लिखा है इसमें। तो अभिलेख मिलान के दिन आपको प्रपत्र संख्या 2 जो ये है, देखिए, ये फॉर्म 2 है, इसे भरना है। इसमें आपको सारी डिटेल अपनी जो जो इसमें पूछा गया है उस हिसाब से भरना है। इसके अलावा देखिए, ये तीसरा फॉर्म है, इसको भी आपको फिल करना है ढंग से। और ये जो है प्रपत्र संख्या 4, ये भी आपको फिल करके वहाँ 1 जुलाई को इन्हें लेके उपस्थित होना है, ठीक है, मूल डॉक्यूमेंट के साथ। तो इसका आप ज़रूर ध्यान दें, और ये आपको वेबसाइट में मिल जाएगा, तो इसे ढंग से आप सही जानकारी भर के इसमें अभिलेख मिलान के दौरान इसे ले जाएंगे, ठीक है। तो बाकी ये नॉलेज थी इस माध्यम से। धन्यवाद।